نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد ذ خدا بزرگ توي قصه مختصر. Respected audience, بزرگو دوستو, نوجوان ساتھیو, عزیز بچو, پردہ نشین ماں اور بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. ورڈ آف اہل سنہ کے آج کے سیشن میں آپ تمام کا استقبال ہے. اللہ جل وعلا کی بارگاہ میں دعا ہے, پروردگار عالم ہمیں حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو اور سارے لوگوں کو حق سن کر حق پر عمل کرنے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے. آیت کریمہ کا ترجمہ آپ ملاحظہ فرمائیں, اس پر جو اعتراضات کیے جاتے ہیں ہم ان اعتراضات کے جوابات اور پھر عقیدہ اہل سنت کی وضاحت یہ کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی, اور قرآن مجید کی آیات سے اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان اور عظمت بیان کریں گے. اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حقیقی مالک, وہی خالق اور ساری کائنات کو اس نے پیدا فرمایا ہے. وہ انبیاء کرام کا بھی خالق ہے, ان کا بھی مالک ہے, ان کا رب ہے. جو عطا فرماتا ہے وہی عطا فرماتا ہے اور جسے چاہتا ہے وہ عطا فرماتا ہے. وہی مالک الملک ہے, تُعْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ, جسے چاہتا ہے ملک اور بادشاہت عطا فرماتا ہے اور جس سے چاہتا ہے چھین لیتا ہے. وہی عزت دینے والا ہے, وہی ذلت دینے والا ہے. تو سب سے پہلی جو بنیادی چیز ہے وہ یہ عقیدہ سمجھنے کی ہے کہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی عطا سے ہم اللہ کے نبی اور انبیاء کرام کو معذون اور با اختیار اور نفع و ضرر کا مالک جانتے ہیں. فائدہ بھی پہنچا سکتے ہیں اور نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں, مصیبتوں کو دور کر سکتے ہیں, بلاؤں کو وہ ٹال سکتے ہیں. تو یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے. اللہ تبارک و تعالی مالک حقیقی ہے اور اس نے اپنے محبوبوں کو اختیار عطا فرمایا ہے, اور قرآن مجید برہان رشید میں جہاں کہیں نفی آئی ہے, منع کیا گیا ہے, وہاں ان لوگوں کی نفی ہے جو آتھرائزڈ ہیلپر نہیں ہیں. ایک آتھرائزڈ ہے کیٹیگری اور ایک ان آتھرائزڈ ہے. تو جہاں پر بھی ایک قاعدہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, تو جو نفی کی آیتیں ہیں وہ ان آتھرائزڈ بتوں کے بارے میں ہیں, وہ مشرکین کے معبودان باطل کے بارے میں ہیں کہ وہ نفع نہیں پہنچا سکتے, وہ ضرر نہیں پہنچا سکتے. اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جیسے یہ آیت کریمہ جو آج ہم نے تلاوت کی ہے ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد, تراویح میں اس کو ہم نے کل پڑھا تھا اور خاص طور پہ آج کے ڈسکشن کے لیے آیت ہم نے چھوڑ دی تھی کل, چونکہ ہم کو دوسرا ٹاپک جو ہے وہ ڈسکس کرنا تھا. اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا, اے محبوب قل, آپ فرما دو, لا املک, میں مالک نہیں, لنفسی, اپنی ذات کے لیے, اپنے طور پر, بالذات, نفع اور ضرر کا, نفع اور ضرر, فائدہ اور نقصان کا, الا ما شاء اللہ, مگر وہ جو اللہ تبارک و تعالی چاہے اس کی مشیت سے. یہ الا ما شاء اللہ جو ہے یہ اسی میں سارا راز ہے. اس کی تفسیر میں مفسرین کرام, اب تفسیر ساوی, تفسیر خازن, تفسیر بیضاوی اور تفسیر کبیر امام فخر الدین رازی کی,
तफसीर निशा पूरी, तमाम मुफस्सिरीन और बड़े बड़े जो अजिल्ला मुहद्दिसीन और मुहक्किकीन इनकी तफसीर में पढ़ेंगे तो इन्होंने इसका यही जवाब दिया है। इसके तीन मशहूर जवाबात हैं। एक तो ये कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है कि ऐ महबूब आप कहिए, और इससे उलूहियत की नफ़ी है कि मैं माबूद नहीं हूँ, मैं मालिक व खालिक नहीं हूँ, अल्लाह ही हकीकी मालिक व खालिक, बिज़ात मैं किसी चीज़ का इख्तियार नहीं रखता। दूसरी वजह यह बयान की कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि आप फरमाइए अपनी ज़बान से, लेकिन कोई दूसरा आपको अगर ये जुमला कहेगा तो उसकी कतई इजाज़त नहीं है। ये तवाज़ो के तौर पर। और तीसरी वजह यह बयान की कि ये अल्लाह तबारक व तआला की अता के मुकाबले में मैं किसी चीज़ की मिल्कियत का इख्तियार नहीं रखता। मतलब इसका यह है कि अल्लाह तबारक व तआला अगर किसी को कोई शय अता फरमाना चाहे तो मैं उसको नहीं रोक सकता। अल्लाह तबारक व ताला किसी चीज़ को कोई चीज़ किसी को देना चाहे तो मैं उसको नहीं रोक सकता, तो वो अल्लाह के अता के मुकाबिल में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व ताला जो चीज़ जिसको अता फरमाना चाहे मुस्तफ़ा प्यारे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उससे राज़ी हैं। और अल्लाह तबारक व ताला बल्कि हुजूर की रज़ा अल्लाह तबारक व ताला चाहता है। हदीस मुबारक का मशहूर है कुल्लुहुम यतलुबूना रज़ाई व अना अतलुब रज़ाका या मुहम्मद, सारी मखलूक मेरी रज़ा चाहते हैं और मैं ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ए महबूब आपकी तुम्हारी रज़ा चाहता हूँ। अब हम देखें यहाँ पर जो इनकार है, इसके पहले वाली आयत भी अगर आप स्टडी करेंगे तो कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयत करीमा, अल्लाह के रसूल ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसके पहले वाली आयत मैं आपको पढ़ करके बता दूँ, इसमें इरशाद फरमाया यहाँ पर भी इल्म की नफी, यस अलूनक कअन्नक हफीयुन अन्हा कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह वलकिन अक्सरुन नास ला यअलमून, के तुमसे पूछते हैं क़यामत के बारे में, कअन्नक हफीयुन अन्हा गोया कि तुमने कोई तहकीक करके रखी है, हाँ खूब तहकीक कर रखा है, तुम फरमाओ कि उसका इल्म तो अल्लाह के पास है लेकिन बहुत लोग जानते नहीं। तो इस आयत करीमा में और इस में दोनों आयात बयिनात में अल्लाह तबारक व तआला ने इल्मे ज़ाती की नफ़ी फरमाई है, इसमें अताई की नफ़ी नहीं है, इल्मे अताई की नफ़ी कहीं भी नहीं है और इख्तियार अताई की नफ़ी भी नहीं है। अब वो बहुत तफसीली मौजू है लिहाजा इख्तसार के साथ हम पेश करेंगे कि अल्लाह तबारक व ताला ने हुजूर को नफ़ और ज़रर का इख्तियार दिया है या नहीं दिया है। एक्सप्लिसिटली हम नुसूस और कुरान की आयात और अहादीस मुबारक से बहस करेंगे, कुरान की आयतें और अहादीस नबविया अला सहाबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बस इसके दरमियान हमारी गुफ्तगू होगी। हम सबसे पहले एक आयत करीमा तिलावत करते हैं। अल्लाह जल्ला वाला ने इरशाद फरमाया कि मोमिन मोमिन की मदद करते हैं, तो मदद करना नफ़ा पहुंचाना है। और ये बात याद रखिए कि जो भी बंदा किसी बंदे की मदद करेगा तो वह मदद अल्लाह की अता के बगैर नहीं करेगा, तो अताई मदद साबित है। والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض مؤمن مؤمن کے مددگار ہیں اللہ فرماتا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی فرما رہا ہے کہ آپ دین کی مدد کرو تو مؤمن مدد کرتے ہیں تو مؤمن کا مدد کرنا تو یہ نفع پہنچانا ثابت ہوا اسی طریقے سے اولیاء اور صالحین احادیث مبارکہ سیاہ ستہ کے موجود ہیں कि अल्लाह के नेक बंदे हैं कि जिनके वसीले से आसमान से बारिश का नुज़ूल होता है, जिसकी वजह से वबिहिम युनसरून वबिहिम युमतरून, उन्हीं के सबब आसमान से मीह बरसता है, उन्हीं के सबब मदद की जाती है, दुश्मनों पर अल्लाह गलबा अता फरमाता है। वो मुल्क शाम के अब्दाल की अहादीस मुबारक किताबों में भरी, अल्लाह तबारक व ताला के महबूब बंदे मदद करते हैं। बुखारी शरीफ आप उठा करके देख लीजिए, और जब कोई आदमी कोई रास्ता भटक जाए तो उस सिलसिले में हदीस मुबारक का वारिद है कि आप तीन मरतबा आईनूनी या इबादल्लाह कहकर पुकारें, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, आईनूनी या इबादल्लाह, आईनूनी या इबादल्लाह, आईनूनी या इबादल्लाह, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, तीन मरतबा जब पुकारेंगे तो वो रिजालुल गैब आकर के आपको रास्ता दिखा देंगे।
ये रास्ता जो गुम कर जाता है उसको सीधी राह बताने के लिए वो अल्लाह के बंदे आते हैं, ये भी मदद करते हैं, अउलिया मदद करते हैं, सालेहीन मदद करते हैं। ये हम दर्जा बदर्जा आगे बढ़ रहे हैं और सहाबाए कराम मदद करते हैं, और ये अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में बयान फरमाया। ठीक है, अब ये जो लोग किसी और से मदद मांगना या मदद का किसी को इख्तियार मानना जो शिर्क कहते हैं, उनके पास तो कोई चांस नहीं है कि वो कहें कि भाई वो जिंदा और मुर्दा, वो तो जिंदे से भी शिर्क शिर्क होता है और किसी का इंतकाल हो जाए तब भी शिर्क शिर्क होता है। शिर्क जो है वो जिंदे के साथ जो है वो शिर्क जायज़ है और मुर्दे के साथ शिर्क नाजायज़ है, ये इस तरीके की तफरीक जो है ये इन लोगों ने अपने मन से अपने जहन से बनाई हुई है, इस तरह की तफरीक नहीं होती है। जी अफतुमिनुना बिबादिल किताब वतकफुरुना बिबाद, अब जो है ये आपने ये तफरीक की ना जिंदों से, तब सुनिए अल्लाह तबारक व तआला का कुरान क्या कहता है। कुरान ये कहता है कि या अय्युहन नबी हस्बुकल्लाह व मन इत्तबाअका मिनल मुमिनीन। ये आज आयत करीमा तिलावत की हमने 10वें पारे में, हजरत सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु जब इस्लाम लाए तो 40वें थे, आपने जब इस्लाम कबूल किया सरकार ने दुआ मांगी और अल्लाह तबारक व तआला ने सरकार की दुआ कबूल फरमाई, अल्लाहुम्मा अइज्जिल इस्लाम बि उमर इब्न अल खत्ताब, ये सरकार ने स्पेसिफिकली मांगा है, इसीलिए सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु को मुराद रसूल कहा जाता है। तब जब हजरत फारूक आजम आए तो दीन की मदद की, तो हजरत फारूक आजम ने तो दीन इस्लाम की मदद की, और अल्लाह फरमाता है महबूब तुम्हारे लिए काफी है, हस्बुकल्ला अल्लाह भी काफी है, वह मन इत्तबाअका मिनल मुमिनीन और जो आपके मुत्तबईन मोमिनीन है ये हजरत अबू बकर है, ये उमर फारूक है, ये तुम्हारे लिए काफी है, तो वो काफी ये काफी, सुभान अल्लाह। तो अब शिर्क नहीं, कुरान शिर्क की तालीम नहीं देता, तो मतलब समझना वही है कि हकीकी और अताई। अगर ये आपने नुक्ता समझ लिया कि मदद हकीकी अल्लाह फरमाता है, इख्तियार हकीकी अल्लाह के पास है, पावर हकीकी अल्लाह के पास है, उसने जो बंदों को दिया है वो मजाजी है, मेटाफरिकल वे में, तो अल्लाह हकीकी मालिक है, ये उसके दिए से, मजाजी से मुराद उसके दिए से मालिक है। अगर ये अगर तफरीक ना की जाए तो कुरान मजीद में मजीद और अहादीस मुबारक में बहुत बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन नजर आएगा। अब हमारे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की क्या शान है, हम दीगर अंबियाए कराम पर अगर हम डिस्कस करें, मैं बहुत इख्तसार के साथ एक खरसरी ग्लांस में आपके सामने डालता हुआ गुजर रहा हूँ। हजरत ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत ईसा अलैहि सलाम का तज़किरा फरमाया, इन्नी अखलुकु मिन अत्तीन कहैअति अत्तैर, फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया कि हजरत ईसा फरमाते हैं कि मैं तख्लीक करता हूँ, कुरान लफ्ज़ जो है खास तौर पे इस्तेमाल फरमाया है, इन्नी अखलुकु, मैं तख्लीक का लफ्ज़ कर तख्लीक करता हूँ, मिट्टी से एक परिंदा बनाता हूँ और उसके बाद में उसमें फूंक मारता हूँ, जिंदा होकर उड़ जाता है अल्लाह की इज़्ज़त से, और कोई भी चीज़ बगैर इज़्ज़त खुदाबंदी के नहीं होती है, एक पत्ता नहीं हिलता अल्लाह तबारक व ताला की इज़्ज़त के बगैर, यही तो इख्तियार अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूबों को अता फरमाया। अब ये हजरत ईसा अलैहि सलाम की बात है, हजरत मूसा अलैहि सलाम मुसीबत दूर की, अपना असाए मुबारक मारा 12 रास्ते बन गए, लोग निकल गए, पत्थर पर मारा पानी के चश्मे जारी हो गए, ये भी मदद है, हजरत मूसा अलैहि सलातो सलाम ने मदद फरमाई, हजरत ईसा अलैहि सलाम ने मदद फरमाई, हजरत जिब्रील अलैहि सलातो सलाम हजरत मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ लाया तो आपने क्या फरमाया, आपने कहा कि मैं तुझे ली अहबलक की गुलामन ज़किया, एक सुथरा बेटा देने के लिए आया हूँ, बेटा देने के लिए आया हूँ। लोग कहते हैं कि वो कोई नहीं दे सकता, वो अल्लाह ही देता है, हमने कहा था अल्लाह का कुरान कहता है कि जिब्रील बेटा देने आए थे, अल्लाह अकबर। अब आप देखें मलाइका की बात करें तो मलाइका को कितना इख्तियार है, कितना नॉलेज है, सब अल्लाह तबारक तआला के दिए से ही, फल मुदब्बिरात अमरा, अल्लाह तबारक तआला ने पूरे कायनात में तदबीर करने वाले मलाइका की कसम याद फरमाई, फल मुदब्बिरात अमरा, ये तदबीर करते पूरे कायनात, पूरा निज़ाम जो है दुनिया का, अल्लाह। अब हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान, सुबहान अल्लाह, वो तो सारा ज़रर दूर करने वाले, सारी जो है वो अच्छाइयाँ पहुँचाने वाले, सारा सारी सारी भलाइयाँ पहुँचाने वाले हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। देखिए ईमान से बढ़ करके कोई भलाई नहीं, ईमान से बढ़ करके कोई मदद नहीं है, कोई हेल्प नहीं है, और अल्लाह फरमाता है यतलू अलैहिम आयाती,
وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. ये हमारे महबूब हैं, ये क्या करते हैं, ये उन पर अल्लाह पाक की आयतें पढ़ पढ़ के सुनाते हैं और उनको गुनाहों से पाक साफ करते हैं, कुफ्र की गंदगी से, शिर्क की गंदगी से, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारे आका पाक को साफ करते हैं। अच्छा, ये किन को साफ करते हैं? जो लोग सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जमाने में, जमाने जाहिरी तक थे, उन्हीं को? ला, कुछ लोगों ने ये तावील करने की कोशिश की, ये तहरीफ है, ये तावील नहीं है, कुरान मजीद के माना को बदलना है। कुरान मजीद में अनकंडीशनल है, एब्सलूट है, वो अपनी तरफ से आप मुकय्यद नहीं कर सकते, मुतलक है, मुतलक है, एब्सलूट, विदाउट एनी कंडीशन। और वल मुतलक यजरी अला इतलाक, ये उसूल और जाबता है, इसको आप अपनी तरफ से नहीं। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि कयामत तक जितने मोमिनीन हैं सबको सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम युज़क्कीहिम, ये तज़किया फरमाते हैं कुफ्र से, शिर्क से और गुनाहों की आलूदगी से, मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम साफ़ फरमाते हैं। अल्लाह अकबर, ये मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का काम, युज़क्कीहिम। और कुरान की आयत है, किसी हदीस मुबारक का हवाला भी नहीं है, कि बहुत सारे लोग जो है वो हदीस को जब अपने मतलब की नहीं नज़र आती उन्हें तो उसको ज़ईफ़ कह देते हैं, ये इनके अकीदे में ज़ौफ़ है, हदीस में कोई ज़ौफ़ नहीं है। अब आप देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत करीमा के ताल्लुक से, वक्त हमारे पास बहुत कम होता है, ये थोड़ा सा इसमें वक्त चाहिए इस टॉपिक को जो है वो डिस्कस करने के लिए, मैं अर्ज़ करने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफ्र और शिर्क की नजासत से, आलूदगी से पाक करते हैं, किसको? कयामत तक के लोगों को। लोगों ने, कुछ लोगों ने कहा नहीं, इसका इससे मुराद यह है कि वो हुजूर के ज़माने जाहिर में जितने लोग मौजूद थे वो उनको साफ़ करते थे। अच्छा, कहा लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना में जो अलिफ लाम है वो अलल मुमिनीना में वो मुमिन मुराद है जो हुजूर के ज़माने ज़ाहिरी में थे। हमने कहा अच्छा, ये कुरान पाक की आयत का आप मतलब लेते हैं, तो हम एक आयत करीमा तिलावत करते हैं। अल्लाह फरमाता इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबन मौकूता, बेशक नमाज मोमिनों पर एक मौक़त फ़र्ज है, तो इसमें भी मोमिन पर है, तो इसमें नमाज भी फिर ज़माने ज़ाहिर के जो मुसलमान थे, सहाबाए कराम थे, उन्हीं पर फ़र्ज होनी चाहिए, तो आप नमाज कैसे पढ़ते हैं? क़यामत तक के लोगों के लिए अलल मुमिनीन है, यहाँ पर भी जमा है, जमा पर अलिफ लाम दाखिल होता है, ये इस्तिग़राक का फ़ायदा देता है, तो यहाँ पर भी जो है वो जमा पर अलिफ लाम है, ये इस्तिग़राक का फ़ायदा देता है, ये इंक्लूड करता है क़यामत तक जितने भी मोमिन। हाँ, अगर कोई अपने आप को मोमिन ना कहे, डिक्लेयर कर दे कि हम मोमिन नहीं है, तो फिर उससे हम बहस भी नहीं करते। जितने मोमिन हैं सबका तज़किया मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। अब आप देखिए, अल्लाह फरमाता है कि हमारे महबूब क़यामत तक के लोगों को तज़किया। और आज सूरह तौबा में मैंने एक आयत करीमा तिलावत की कि अल्लाह और उसका रसूल गनी करता है, अग़नाहुमुल्लाहु व रसूलुहु मिन फ़ज़ली, ये सूरह तौबा की आयत करीमा, हम आयत नंबर नहीं बताते, हम आयत पढ़ के बता रहे हैं। हाँ, अग़नाहुमुल्लाहु व रसूलुहु मिन फ़ज़ली, अल्लाह और उसके रसूल ने गनी कर दिया, तो गनी करना नफ़ा पहुँचाना है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नफ़ा पहुँचाते हैं और गनी करते हैं। वमा नक़मू, क्या उन्हें यही ना बुरा लगा, इल्ला अन अग़नाहुमुल्लाह व रसूलुहु मिन फ़ज़ली, फिर दूसरी जगह पर है, पहले वलौ अन्नहुम रदू मा आताहुमुल्लाह व रसूलुहु है, कि अल्लाह के रसूल अता फरमाते हैं, तो नफ़ा और दरर मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पहुँचाते हैं। एक हदीस मुबारक हज़रत आमिर इब्न अकवा रदी अल्लाह तआला अन्हु की, और कई सनदों के साथ ये हदीस मुबारक, जी कई सनदों के साथ है, इसको मैं आपकी खिदमत में ज़रूर पेश करना चाहूँगा। हज़रत आमिर इब्न अकवा रदी अल्लाह तआला अन्हु ये तबूक की तरफ, गज़वे की तरफ, एक गज़वे में तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो आपने चलते चलते अशआर पढ़े, और अशआर का जो मफहूम था मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाहुम्मा लौला अंत महतदीना वला तसद्दक़ना वला सल्लीना फ़ग़फ़िर फ़िदाअन लक मा अबक़ीना व अल्क़ियन सकीनतन अलैना। इस अशआर का जो तर्जमा आप सुनेंगे तो आपकी रूह झूम उठेगी। फरमाया कि ए अल्लाह, अगर मुस्तफ़ा ना होते तो हम हिदायत याब नहीं होते। देखिए, अब कुछ लोग कहते नहीं अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं, तो इसका जवाब हमारे उलमा ने यह दिया कि लौला अंता कहा है, वो सामने मुखातब हुजूर को कह रहे हैं,
अगर अल्लाह तबारक व ताला को मुखातब करने की क्या ज़रूरत है, अल्लाह तबारक व ताला तो आलिमुल ग़ैब व शहादा है। हाँ कि तू ना होता तो हिदायत तो अल्लाह ने दी, लेकिन किसके ज़रिए दी, हुजूर के ज़रिए। तो यहाँ पर हुजूर मुराद है कि या रसूल अल्लाह अगर आप ना होते तो हम हिदायत याब न होते। वला तसद्दकना वला सल्लैना, और ना हम सदका करते ना खैरात करते। तो ये आकर के जो ईमान दिया है ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया। उसके बाद में जो जुमला इरशाद फरमाया फ़ग़फ़िर फ़िदाअन लका, या रसूलुल्लाह हम आप पर कुर्बान, जब तक हम जिंदा हैं हमारी जिंदगियां आप पर निछावर हों, आप पर कुर्बान हो। कहा कि वअल्क़ियन सकीनतन अलैना, या फ़ग़फ़िर का लफ्ज, या रसूलुल्लाह आप हमारी बख्शिश करवा दीजिए, हमारी मग़फ़रत फरमा दीजिए। तो रसूलुल्लाह जिसकी मग़फ़रत फरमा दे, अल्लाह तबारक व ताला उसकी मग़फ़रत फरमाता है। जिसकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मग़फ़रत ना फरमाए उसकी अल्लाह तबारक व ताला भी मग़फ़रत नहीं फरमाता है। अब देखिए आप, वालकियन सकीनतन अलैना वसब्बित अलअक़दाम इन लाकीना, और कहा कि दुश्मन के मुकाबले में जब हम मैदान जंग में पहुंच जाएं तो आप हमको साबित कदम रखिए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। وَنَحْنُ عَنْ فَضْلِكَ مَسْتَغِينَ، اور ہم یا رسول اللہ آپ کے فضل سے آپ کے کرم سے کبھی بھی مستغنی نہیں ہیں، ہمیں دنیا میں آخرت میں ہر ہر وقت آپ کی ضرورت ہے، آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ کے سہارے کی ضرورت ہے۔ اللہ اکبر۔ اب آپ دیکھیں اس پر کافی تفصیلی گفتگو ہے اور ہم اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتے۔ اللہ کے رسول تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے सहाबी मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला ने, सरकार की बड़ी शान है, मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला ने इन्होंने खुद इरशाद फरमाया कि आना कसीमुन नार, ये कंजुल उमाल की हदीस मुबारक है, हदीस नंबर 36475। मौलाए कायनात फरमाते हैं मैं जहन्नम बांटने वाला हूँ, यानी नुकसान पहुँचाएंगे दुश्मनों को जो गुस्ताख हैं। आना कसीमुन नार, और फरमाया कि मैं जिसका मौला, मन कुंत मौला फहदा अलीयुल मौला, और मैं जिसका मौला अली उसका मौला है, और अली तमाम मोमिनीन का मौला और मददगार है मेरे बाद। तो मौला कायनात है, हमारे मददगार हैं सारी उम्मत के। अब जो बदअकीदे एतराज करते हैं, जिनके अकीदे में फसाद है, इनके पेशवा शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी, इन्होंने खुद अपने वज़ाइफ़ में और किताबों में तहरीर फरमाया है, आज भी किताबें छप रही हैं, अवेलेबल हैं। कहते हैं कि मौलाए कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौला है, आप नाद अली पढ़िए। कहा कि नाद अली गम मज़हर अल अजाइब तजिदुहु औनल लक फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिनुबुवतिका बिविलायतिका या अली या अली या अली। ये नादे अली पढ़िए 7 मरतबा, आपकी सारी बलाएं दूर हो जाएगी, सारी मुसीबतें दूर हो जाएगी। तो हम पूछना चाहते हैं कि अब भाई शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी का ख़ानदान मुशरिक हो गया, आप शिर्क का फतवा लगाइए। हकीकत यह है कि ये मौलाए कायनात भी मददगार हैं, सहाबा भी मददगार हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तो सबसे बड़े मददगार हैं, वो बलाओं को टालने वाले हैं, शाफे हैं, नाफे हैं, फ़ायदा पहुँचाने वाले हैं, ईमान अजाब से हिफाजत। अल्लाह कुरान में फरमाता मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम वअन्ता फ़ीहिम, ऐ महबूब अल्लाह की ये शान नहीं है कि वो मोमिनों को अजाब दे इस हाल में कि आप उनके दरमियान हो। तो ये सरकार की वजूद मुबारक का जो है वो फैज़ान है और बरकतें हैं कि हम अजाब से बचे हुए हैं सरकार की वजह से, इससे बड़ा नफ़ा और क्या हो, ईमान मिला सबसे बड़ा नफ़ा ये है। और तो और आगे जा कर के सरकार ने हदीस मुबारक में इरशाद फरमाया हयाती खैरुल्लकुम व ममाती खैरुल्लकुम, मेरा ज़ाहिरी जिस्म के साथ दुनिया में रहना ये भी आपके लिए बेहतर है, और मेरा इस दुनिया से रुख्सत होकर के आखिरत आलम बरज़ख़ में चला जाना ये भी जो है ना तुम्हारे लिए बेहतर है, कि मैं वहाँ जा कर के तुम्हारे लिए दुआ करूँगा और तुम्हारे लिए वहाँ की आखिरत की सारी मंजिलें आसान करूँगा। सुबहानअल्लाह। अब देखिए सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रोज़े महशर हमारी मदद फरमाएंगे, कैसी मदद, उस दिन से बड़ी कोई मुसीबत है, उस दिन से बड़ी कोई परेशानी है जब बाप अपने इकलौते बेटे को ना पूछे,
माँ अपने इकलौते बेटे से भागे, दोस्त दोस्त का दुश्मन बन जाएगा। अल अखिल्ला यौमइदिन बअदुहुम लिबअदिन अदुवुन इल्लल मुत्तकीन, अल्लाह ने इल्लल मुत्तकीन के जरिए से फरमा दिया कि मुत्तकीन वहाँ वहाँ पर फ़ायदा पहुँचाएंगे, और मुत्तकियों के इमाम हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ये शफाअत कुबरा का दरवाज़ा खोलेंगे। इनसे पहले 25,000 बरस तक सारी मखलूक परेशान रहेगी, कैसे दिन होंगे 25,000 बरस लोग अपने पसीनों में डूब रहे होंगे, और वहाँ कौन काम आएगा, हमारे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम काम आएंगे, हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारी मदद फरमाएंगे, दस्तगीरी फरमाएंगे, शफाअत कुबरा का दरवाज़ा खोलेंगे, और उसके बाद सरकार के शफाअत कुबरा का दरवाज़ा खोलने के बाद फिर सब मदद करेंगे और सारे अल्लाह अकबर। अब आप अंदाज़ा लगाइए, फिर तो औलिया भी, शुहदा भी, सिद्दीकीन भी, सालिहीन भी, लेकिन हकीकी वहाँ पर मदद का दरवाज़ा खोलने वाले मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। तो जो अहले सुन्नत व जमात का अकीदा है बिहम्दी तबारक व ताला, वो हक और दुरुस्त है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने जो कुछ भी ख़जाने हैं इनकी कुंजियाँ मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अता फरमा दी हैं। और सिया की हदीस मुबारक है, फरमाया हदीस मुबारक में कि ऊती तो बिमफातिह खज़ाइनिल अर्द, मुझे अल्लाह तबारक व ताला ने ज़मीन के ख़जानों की कुंजियाँ अता फरमा दी। अब ज़मीन के ख़जानों की कुंजियाँ, तो अब उसके बाद जिसको जो भी मिलता है सरकार अता फरमाते हैं। सरकार ने फरमाया इन्नमा अना क़ासिमुन वल्लाहु युती, और मैं ही तकसीम करने वाला हूँ। इन्नमा हसर के साथ इरशाद फरमाया, मैं ही अता करता हूँ। इन्नमा अना क़ासिमुन, और मुझे अल्लाह तबारक व ताला अता फरमाता है। तो हकीकी देने वाला अल्लाह तबारक व ताला है, और अल्लाह के करम से मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फिर तकसीम फरमाते हैं। इसीलिए मेरे इमाम आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अश्शाह इमाम अहमद रज़ा खान अली रहमतुर रहमान इरशाद फरमाते हैं, ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला, ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। तो ये सब सरकार का सदका है, वो नफ़ा पहुँचाने वाले, वो दाफ़िउल बला भी हैं, वल वबा है, वल कहप है, वल मर्द है, बीमारी दूर फरमाने वाले, कहत को दूर करने वाले, सारी बलाओं को टालने वाले अल्लाह तबारक व ताला के करम से। लिहाजा हकीकत और मजाज का फ़र्क जो है वो जो मलहूज रखेगा और समझ जाएगा वो कभी भी इस तरह की जो है वो चीज़ों पर एतराज़ नहीं करेगा। वरना तो कुरान मजीद माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन उनके बकौल जो है वो शिर्क से भरा पड़ा है, जहाँ पर जो है मददगार मददगार फ़इन्नल्लाहु मौलाहु व जिब्रीलु व सालिहुल मोमिनीन, अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि अल्लाह तुम्हारा मौला है। मौला यहाँ मददगार के माने में, जिब्रील हुजूर से फरमाया जा रहा है कि जिब्रील तुम्हारे मददगार हैं, और सालिहुल मोमिनीन, सालिहुल मोमिनीन की तफसीर पढ़िए, इनसे मुराद जो है वो सैयदना अबू बकर अस्सिद्दीक और सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात मुबारक है। तो अब ये कुरान की रोशन आयत है, एक नहीं दो नहीं कई कई आयतें ये बता रही है कि अल्लाह तबारक व ताला ने अपने हबीब को, अपने महबूबों को इख्तियार अता फरमाया, उन्हें इख्तियार पावर अता फरमाया। हदीसें चमक रही। आला हजरत की एक किताब है जिसका नाम है अल अमन वल उला, उसमें 66 आयतें और 300 से ज़्यादा हदीस मुबारक हैं। आपको वो उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी मौजूद है, हिंदी में भी है, उर्दू में भी मौजूद है, उसमें पूरी तफसील है। अब हम इतनी तफसील जो है वो हम आधे घंटे के सेशन में नहीं बयान कर सकते। तरतीबवार आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूरी चीज़ें सिस्टमेटिकली और तरतीब के साथ जिक्र फरमाई है। कुरान की आयतें पहले जिक्र फरमाई है, कितनी 60 से ज़्यादा आयतें हैं और 300 से ज़्यादा हदीस मुबारक हैं। इतना बड़ा ज़खीरा हमारे सामने है, और ये फिर अफसोस की बात है कि हम उसको पढ़ भी नहीं पाते, तो ये हमारे लिए जो है वो बड़े अफसोस की और महरूमी की बात है। अल्लाह जल्ला वाला की बारगाह में मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको सबको, ये हमारे अकीदे की बातें हैं, हाँ इनको खूब मेहनत से पढ़ने की ज़रूरत है। अगर अपने डॉक्यूमेंट्स होते हैं हमारे ज़मीन के, ये जिसमें जो है वो अगर कुछ मसला हो जाता है तो हम फौरन जो है वो कोशिश करके किसी अच्छे वकील के पास जाते हैं और उसको कहते हैं कि वकील साहब वो फीस ले लीजिए, पैसे लीजिए, लेकिन आप बराए करम हमको एक्सप्लेन कीजिए कि इसमें कौन कौन से पॉइंट है, क्या बोला गया है, क्या लिखा गया है, क्या समझाया गया है, ये लैंग्वेज हमको नहीं आती, इंग्लिश में लिखा हुआ है, अल्लाह अकबर। लेकिन हम इतनी कोशिश अपने अकायद के हवाले से और दीन की बातों के हवाले से जो है वो क्यूरियोसिटी नहीं है उतनी कोशिश नहीं करते हैं, ये हमारी लापरवाही है।
और इसी लापरवाही का फ़ायदा बदअक़ीदा उठाता है। और जो आयतें बुतों के बारे में नाजिल हुई हैं और जहाँ नफ़ी जो है वो हकीकी एतबार से है, बिज़ात नफ़ी है, उसको चस्पा कर देता है अंबिया और औलिया पर, और ये कहता है कि जो भी अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगे या मददगार समझे तो वो अबू जहल की तरह मुशरिक हो जाता है, माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। ये इस तरीके की बातें करते हैं। इसीलिए हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरमान हदीस मुबारक बुखारी शरीफ में है, जी बुखारी शरीफ में हदीस मुबारक है, काना यराहुम शिरार खल्किल्ला, वो उन खारजियों को मखलूक में सबसे बदतरीन लोग शुमार करते थे, सबसे बदतरीन मखलूक शुमार करते थे, जो कुरान की वो आयतें नज़लत फिल कुफ्फार फजअलूहा अलल मुस्लिमीन, जो कुफ्फार के बारे में बुतों के बारे में उतरी हैं कि वो मदद नहीं कर सकते, वो बिल्कुल माजूर है, वो मजबूर महज हैं, वो अपने नाक पे बैठी हुई मक्खी नहीं उड़ा सकते, वो किसी की बात नहीं सुन सकते, तुम पुकारो, तो ये सारी जो आयात हैं ये बुतों के बारे में हैं, तो उसको औलिया कराम और अम्बिया कराम पे चस्पा करके वो कहते हैं कि माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, ये भी मतलब है कि ऐसे ही मजबूर महज है, माअज़ल्लाह सब बार माअज़ल्लाह, ये क़ुरान मजीद की आयतों के ख़िलाफ़ है, अहादीस नबविया के ख़िलाफ़ है, और अहल सुन्नत व जमात के 1400 साल मुत्तफ़िका अकीदे के ख़िलाफ़ है। लिहाजा हमारी सुन्नी भाइयों से गुजारिश है कि आप अहल सुन्नत के जो मामूलात और अकायद हैं उन पर जो किताबें हैं वो किताबें लेकर के आप ज़रूर ज़रूर मुताला कीजिए। लॉकडाउन है, आपके पास टाइम है, और आज तो एक और ख़बर आ गई है कि वो 17 तक एक्सटेंड हो गया है, तो आपका पूरा रमज़ान मुबारक आपको जो है वो मिल जाएगा इंशाअल्लाह तबारक तआला मुताला करने के लिए। तो आपके पास इतना टाइम है, आप जो है वो लेकर के किताबें पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है वो। आज ही एक साहब ने जो है एक पोस्ट मेरे पास भेजी, केप टाउन से भेजी उन्होंने, तो उनका ये कहना था कि सरकार की हदीस मुबारक है कि सबसे ज़्यादा दज्जाल के बाद मुझे जो फितना है वो उलमाए सू का फितना है, और उसने मुझसे एक्सप्लेनेशन मांगी उसकी, क्योंकि केप टाउन में हर किस्म के लोग हैं, वहाँ पर कादियानी भी है, वहाँ पर गैर मुकल्लिद है, वहाँ पर फुकहाए अरबा और आइम्मे अरबा के मुकल्लिदीन यानि शाफई मालिकी हम्बली हनफी सब हैं, और इसके साथ तमाम गुमराह फ़िरके भी हैं, तो हर किस्म के लोग हैं, लोग उनके दिमाग में बातें डालते रहते हैं, तब वो बेचारे जो है वो, तो मैंने उनसे कहा कि आप एक चीज़ जहन में रखिए कि हमारे हक्कानियत और हमारे हक पर होने की सबसे बड़ी दलील ये है कि हम 5 वक्त नमाज में अल्लाह से दुआ मांगते हैं, हमको उनके रास्ते पर चला जिन पर तेरा इनाम है। अब आप देख लीजिए इनाम याफ्ता बंदे कौन है, तारीख में जिनके नाम जिंदा हैं, जिनके मज़ारात रोशन हैं, जिनके कुब्बे आज भी जगमगा रहे हैं चांद सूरज की तरह, वो सारे अहले सुन्नत व जमात है। मैंने कहा कि आदमी के गुमराहियत का पहला स्टेज ये होता है कि आदमी अपने बुजुर्ग और अल्लाह वालों के रास्तों को छोड़ देता है। आप अल्लाह वाले के रास्तों पर जमी अल्लाह वालों के, तो आप सिराते मुस्तकीम पर कायम रहेंगे, आप नए नए रास्ते और समथिंग डिफरेंट समथिंग न्यू, तो इस चक्कर में आप जाएंगे तो आप ज़रूर ज़रूर गुमराह हो जाएंगे। अल्लाह कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वमन युशाक्किक अर-रसूल मिन बादी मा तबय्यन लहुल हुदा वयत्तबिअ गैर सबीलिल मुमिनीन, जो हक के वाज़े हो जाने के बाद भी तरह तरीके के रास्ते ये निकाले तलाश करे, नुवल्लिही मा तवल्ला वनुस्लिही जहन्नम, मोमिनीन इत्तबाए सबीलिल मोमिनीन, इत्तबाउ सबीलिल मोमिनीन छोड़ करके वो दूसरे रास्तों की पैरवी में लग जाएगा तो वो औंधे मुँह जहन्नम में गिर जाएगा, गुमराह हो जाएगा। अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको अकीदे अहले सुन्नत समझने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि हम 5 टाइम नमाज में दुआ मांगते हैं कि सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, कि अल्लाह का इनाम और अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदे सहाबा कराम के दौर से लेकर के आज तक अल्हम्दुलिल्लाह वो अहले सुन्नत व जमात है। और आखिर में तोहफ़ा इस्ना शरिया की एक रिवायत हदीस मुबारक में आपकी खिदमत में पेश करके गुफ्तगू को मैं वाइंड अप करता हूँ, इंशाल्लाह फिर कल गुफ्तगू होगी दूसरे उनवान पर।
अल्लाह तबारक व ताला ने ये शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी ने तोहफ़ा इस्ना शरिया के अंदर इसको कोट किया है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि हाजरा की औलाद होगी, उसके बच्चों में वो होगा जिसका हाथ सब पर बाला होगा और सब के हाथ उसकी तरफ आजिज़ी से फैले होंगे। इससे मुराद सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो ये हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दाफ़िउल बला भी हैं, अता फरमाने वाले हैं। इसीलिए हदीस में इरशाद फरमाया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि क़यामत का दिन होगा और यौम यरगबु इलैयल खल्क, सारी मखलूक जो है वो मेरी बारगाह में आएगी और मेरी खिदमत में हाजिर होकर के मुझसे जो है वो मदद चाहेंगी, सारी मखलूक। हत्ता इब्राहिम, फरमाया यहाँ तक के हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को भी मेरी ज़रूरत होगी। इसी का तर्जमा आला हज़रत अज़ीम अलबरकत ने फरमाया कि वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ, वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ है खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह की। तो हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सबके मददगार हैं। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब लबीब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीले जलीला से हमको अहले सुन्नत व जमात पर इस्तिकामत अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अला मा असबतु व अस्तगफिरुल्लाह अला मा अख्ततु व सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातु। कोई किस क्वेश्चन कर रहा है कोई? सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि जी। ये तो ऐसे क्वेश्चन आंसर का सेशन नहीं है, लेकिन चूंकि सवाल आया है तो मैं समझता हूँ कि वो ज़रूरत होगी, इसीलिए किया है। तो ये है कि अगर उन्हें दिक्कत होती है खड़े होकर के तरावी पढ़ने में और प्रेग्नेंट है चूंकि, तो ज़्यादा मूवमेंट के लिए डॉक्टर मना भी करते हैं, तो ऐसी सूरत में वो बैठ कर के तरावी पढ़ सकती है। जज़ाकुमुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।